अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, ये होंडा वीज़ल 2015-14 मॉडल है। इसका ये इशू आ रहा है, गाड़ी चलते चलते जो है गाड़ी इंजन साइन दे देती है और हल्की सी मिस फायरिंग करती है और पिकअप लूज़ कर देती है अपनी। गाड़ी के अंदर जान रहती नहीं है। इस पर आज काम करेंगे हम। तो वीडियो देने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि आपको वीडियो मिलती रहे। तो कंप्यूटर स्कैनिंग हम लोग कर रहे हैं, इस टाइम कोई साइन नहीं आ रहा और गाड़ी ईवी मोड पे ऊपर है। गाड़ी स्कैनिंग हो रही है जी, फुल हेल्थ रिपोर्ट ले लें हम इसकी हम की। तो कोड तो बहुत सारे आ रहे हैं, मगर जो मेन कोड इसमें आ रहे हैं वो आ रहे हैं इसके अंदर सिलेंडर 3 मिस फायर और सिलेंडर 4 मिस फायर और रिडम मिस फायर के कोड आ रहा है। P0 देख रहे हैं आप ऊपर, P0303, P0304, P0300। इस पर हम काम करेंगे। इस टाइम गाड़ी में मिस फायरिंग भी नहीं है और इंजन सैन भी नहीं आ रहे और गाड़ी ईवी मोड के ऊपर है और चलते चलते ये सैन ऑन कर देती है और गाड़ी हल्की सी मिस फायरिंग भी करती है। तो पहले हम जो उसके फॉल्ट कोड हैं इनको कर लेते हैं क्लियर। क्लियर करने के लिए आपको इंजन को स्टॉप करना पड़ेगा और स्विच को ऑन करना पड़ेगा। इंजन इस टाइम बंद है और स्विच ऑन कर दिया हम लोगों ने। अब कर लेंगे हम सारे फॉल्ट क्लियर। तो ये हो रहे हैं जी क्लियर। पहले फॉल्ट कोड क्लियर करने ज़रूरी है। सब नॉर्मल हो गए, सब कोड हो गए क्लियर। अब हम गाड़ी को करते हैं स्टार्ट। गाड़ी स्टार्ट हो गई, मगर गाड़ी जब स्टार्ट हुई तो वो ईवी के ऊपर नहीं हुई, इंजन के ऊपर हुई। और इसका वो बैटरी का भी साइन दे रही है, रिमोट का भी, वो भी चेक करेंगे। तो शुरू करते हैं जी काम, देखें वीडियो। तो सबसे पहले हम इसका जी एक इंटर हम लोगों ने खोल लिया है इसका, ठीक है जी। और आपको मैं दिखाता हूँ इसका EGR। ये लगा हुआ EGR। हम इस गाड़ी की एक एक चीज़ चेक करेंगे और उसके ऊपर तसल्ली करेंगे, ठीक है जी। और अब हम खोल लेते हैं थर्ड बॉडी इसकी। थर्ड बॉडी हम लोगों ने खोली है। ये इतनी गंदी नहीं है, कोई गाड़ी वाले कह रहे हैं मैंने बहुत सारा काम करवाया, मसला हल नहीं हुआ। अब देखिए इनटेक का बहुत बुरा हाल है। तो हम सबसे पहले इसका इनटेक बाहर निकाल लेते हैं। इनटेक अंदर से बिल्कुल कार्बन से भरा हुआ है और मुझे लग रहा है जो ये कभी आता है साइन और कभी नहीं आता है, कहीं से इसकी एयर का मसला है या इसके फ्यूल का मसला है। तो पहले हम चेक कर लेते हैं जी। इसका इनटेक खोल लिया है। जैसे इनटेक खोला है तो इनटेक तो कार्बन से भरा हुआ है और जो इसकी सील लगी हुई है, इसके इनटेक की जो जैन होता है, वहाँ से हल्का हल्का ऑयल लीक हो रहा है, जैसे कि सील लीक हो, जैसे कि सील लीक हो। और इनटेक के ऊपर भी ऑयल आया हुआ है, देख रहे हैं आप। तो हम ऐसे करते हैं, इस इनटेक को मुकम्मल साफ़ कर लेते हैं और मैं आपको दिखाता हूँ जिस इनटेक वाली साइड, इंजन की साइड जो है, वहाँ पे भी हल्का हल्का ऑयल आया हुआ है, आप देख रहे हैं। ये लाजमी नहीं को इलेक्ट्रिक फॉल्ट हो, ठीक है जी। अक्सर औकात इसके जो मिस फायरिंग का मसला आता है, एक होंडा फिट पे मैंने वीडियो बनाई थी, वो स्पार्क प्लग का आता है, मगर ये आता है और फॉल्ट चला जाता है। तो हम लोगों ने इसकी इग्निशन कोयल जो है वो खोल ली हैं और बाहर निकाल ली हैं। तो ये बिल्कुल ठीक है। गाड़ी वाले कहते हैं मैंने 4 दफ़ा इग्निशन कोयल चेंज की हैं तो फॉल्ट डाल नहीं हुआ। स्पार्क प्लग जो है इसके बाहर निकाले हैं तो ये सही नहीं है स्पार्क प्लग इसके, ये इसके अपने ओरिजिनल नहीं है, बिल्कुल हैं सेम मगर कापी हैं। ये हम चेंज करेंगे। गाड़ी वाले कहते हैं मैंने जिससे लिए उनको वापस करके आता हूँ और मैंने कहा जी, कहते हैं जी मैं इसके इंजन से खुलवा के लेके आता हूँ। वो चलो ले आएंगे। तो ये देखें जी आप, ये इसकी EGR लाइन है। ये इनटेक आप खोलेंगे ना तो ये सामने आ जाएगी EGR लाइन। ये गंदी है, ये EGR लाइन है, ये गंदी है, ठीक है जी। इसके नीचे इसके लगे हुए हैं फ्यूल इंजेक्टर, तो उनको खोलने की ज़रूरत नहीं है। तो ये स्पार्क प्लग गाड़ी वाले ले आए हैं, देखा आपने, इंजन से खुलवा के लाए हैं, बहुत ही अच्छी कंडीशन में है और बिल्कुल ओरिजिनल है ये स्पार्क प्लग।
होंडा विज़ल, होंडा सिविक, होंडा सिटी में NGK के प्लग आते हैं। इसमें आते हैं 14 मिलीमीटर वाले स्पार्क प्लग NGK के। तो ये लगा लेते हैं और इनको टाइट कर लेते हैं जती के साथ। ये आप देख रहे हैं, ये स्पार्क प्लग इसके पुराने हैं। वो कह रहे हैं 1700 का लिया है, मगर ये बिल्कुल कॉपी हैं, ये इसके अपने स्पार्क प्लग नहीं है। तो इनकी वजह से भी गाड़ी मिस फायरिंग का कोड देती है। आप चेक करेंगे तो लगेंगे ऐसे बिल्कुल 0 मीटर है। स्पार्क प्लग टाइट कर लेते हैं और इग्निशन कोयल इसकी लगा लेते हैं। ये लगे प्लग भी और इग्निशन कोयल भी। अब हम थ्रॉटल बॉडी लगाए साफ़ करेंगे और इसकी जो जैन वाली जगह है जहाँ पे इनटेक बैठता है उसको साफ़ करेंगे। और हम लोगों ने इसका जो EGR सेंसर बाहर निकाल लिया है, EGR लाइन हम यहीं साफ़ कर लेंगे इसकी, और मुकम्मल चीज़ें इसकी हम क्लीन करेंगे। EGR इनटेक साइड, इसकी EGR लाइन, थ्रॉटल बॉडी सब करते हैं हम क्लीन। हम लोगों ने खोल लिया है इसका ऑक्सीजन सेंसर इसका गंदा है मगर इतना नहीं। तो हम लोग इसका जो कैटालिटिक कन्वर्टर है वो चेक कर लेते हैं उसकी क्या पोजीशन है। इससे पहले हम EGR लाइन और इसका इनटेक को मुकम्मल फिटिंग कर लेते हैं। माशाल्लाह इनटेक इसका साफ़ हो गया। इसकी जो सीलें हैं उनको अच्छा कर दिया, उसके अंदर आयल आया हुआ था, आयल खुशक करके उनको सही सेट करके लगा दिया माशाल्लाह। अब इंशाअल्लाह एयर लीक नहीं करेगी। तो हम इनटेक को अच्छी तरीके से टाइट कर लेते हैं और उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि इसके कैटालिटिक कन्वर्टर की क्या पोजीशन है। तो कैटालिटिक कन्वर्टर जो इसका है जी, ये अल्हम्दुलिल्लाह का फजल करम से बिल्कुल साफ़ है। इसका एक एक सुराख नज़र आ रहा है। कैटालिटिक कन्वर्टर को क्लीनिंग करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये बिल्कुल ठीक है। तो अब हमने इसका निकालना है जी फ्यूल पंप। तो अब जी फ्यूल पंप की बारी आ गई। तो जैसे ही हमने फ्यूल पंप खोलना शुरू किया है इसका, तो काफ़ी सारी फिटिंग खोलनी पड़ती है इसकी डैशबोर्ड की। तो क्लाइमेट कंट्रोल बाहर निकाला है तो सामने क्या देखते हैं कि 2 10 के लगे हुए हैं मिलीमीटर के काबले। ये एक तो लूज़ है और एक खुला पड़ा था, हाथ से खोल लिए हैं। तो जब भी ऐसी फिटिंग हो तो कैंडी अच्छी तरीके से टाइट किया करें। ये जी इसका ऊपर से कंट्रोल उतर गया और ये लगा हुआ है इसका फ्यूल पंप। इसको हम निकाल लेंगे बाहर। तो पहले इसको ऑफ मान लेते हैं। तो लग रहा है कि इससे पहले इसका फ्यूल पंप नहीं खुला है, तो उसको चेक करते हैं कि क्या पोजीशन है। असल जो फॉल्ट था पहले, जो इसकी इनटेक की एयर लीक थी और स्पार्क प्लग इसके ओरिजिनल लगे हुए नहीं थे। तो अब फ्यूल पंप भी हम चेक कर लेंगे और हमारी तरफ से गाड़ी का हो जाएगी कंप्लीट। मुकम्मल चेक करने के बाद फिर गाड़ी को ड्राइव करके चेक कर लेंगे। तो फ्यूल पंप को निकालते हैं जी बाहर।
फ्यूल पंप को निकालने के लिए आपको पूरा कंसोल इसका जो है वो खोलना पड़ेगा, जहाँ गियर लीवर लगा होता है, क्लाइंबिंग कंट्रोल सब कुछ खुलेगा इसका। फिर फ्यूल पंप इसका बाहर निकलेगा, यहाँ लगा होता है। बहुत कम गाड़ियाँ होती हैं होंडा वीज़ल जो मैंने देखा है जो लेफ़्ट साइड की सीट है उसके नीचे लगा होता है, मगर अक्सर मैंने देखा है वो यहीं लगा होता है। यहाँ का फ्यूल पंप निकालने के लिए आपको बहुत सारी फिटिंग खोलनी पड़ती है। कंसोल खोलने के बाद सेम फिटिंग है इसकी, होंडा फिट की तरह, होंडा सिटी की तरह, इसी तरह फिर पंप आ जाएगा। आपने देखा किस तरह फ्यूल पंप इसका खुलता है, सेम इसका होंडा सिविक की तरह इसका फ्यूल पंप है। जो छोटा इसका फ़िल्टर होता है सेम सिविक की तरह है। अब इसका हम फ्यूल पंप मोटर बाहर निकालते हैं और चेक करते हैं पोजीशन क्या है। हम लोगों ने खोला है गंदा भी है कि नहीं, मगर ये जो इसका छोटा फ़िल्टर है जो फ्यूल पंप मोटर के ऊपर लगा होता है ये गंदा है। अब हम चेक कर लेते हैं इसको प्रेशर देकर कि क्या पोजीशन है फ़िल्टर की। ये गंदा है, फ्यूल फिल्टर इसका गंदा है। ये हो जाएगा साफ़, इतना गंदा नहीं है कि साफ़ ना हो। ये बिल्कुल साफ़ हो गया माशाल्लाह। पूरा फ्यूल फिल्टर इसका सारा साफ़ कर दिया हम लोगों ने, बिल्कुल नीट हो गया। ये भी साफ़ हो गया और ये बड़ा वाला फिल्टर भी साफ़ हो गया। और हम इसकी क्या लेते हैं फिटिंग। ये इसकी होगी है जी फिटिंग। अब हम इसको गाड़ी में फिट कर देते हैं। तो ये एरो और ये जो दो कट बने हुए हैं इनके दरमियान में रख के इसको तो लगाना है ये। तो अब हम इसके ऊपर लगा देंगे रिंग इसका, फिर टाइट कर देंगे, तो फिर सारी फिटिंग कर देंगे। ठीक है जी मुकम्मल। माशाल्लाह फिटिंग सारी हम लोगों ने कर दी है। अब गाड़ी को करते हैं ड्राइव और चेक करते हैं। माशाल्लाह गाड़ी स्टार्ट है, ईवी मोड के ऊपर है इस टाइम गाड़ी, बैटरी के ऊपर है, होंडा वीज़ल हाइब्रिड है, 2014-15 मॉडल है। इसकी स्पार्क प्लग और इसकी एयर इनटेक लीक थी और EGR लाइन इसकी बंद थी, फ्यूल फिल्टर ही बंद था और स्पार्क प्लग इसके अच्छे नहीं थे। वो डाले हमने इसकी ओरिजिनल स्पार्क प्लग डबल टिप रेडियम NGK के। उसके बाद गाड़ी माशाल्लाह गाड़ी वाले कहते हैं कि 50
किलोमीटर चलने के बाद एरर दे रही थी और गाड़ी मिस फायरिंग कर रही थी। अभी गाड़ी हम लोगों ने 100 किलोमीटर चला दी है, गाड़ी वाले कहते हैं, और कोई एरर नहीं है माशाल्लाह। और हम चला कर चेक भी किया है, ड्राइव के दौरान हमने स्कैन भी किया है, कोई एरर भी नहीं है, वो दिखाया मैंने अभी। तो गाड़ी वालों को मैंने अभी कॉल की है, वो कहते हैं जी गाड़ी A1 है, 100 किलोमीटर चला दी है, 2-3 दिन गुजर गए हैं और माशाल्लाह कोई एरर नहीं है। तो माशाल्लाह काम हमारा सही हो गया, फॉल्ट हमारा सॉल्व हो गया, क्लियर हो गया। तो वीडियो अच्छी लगी है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करें, नमाज 5 टाइम कैम करें, दूसरे वेक करें। तो हम याद रखें, अल्लाह हाफ़िज़।